पूर्णिया के प्रभात कॉलोनी स्थित पेंशनर भवन के सभागार में 37वां पेंशनर दिवस बड़े ही धूमधाम से मनाया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता डॉक्टर नीलांबर सिंह कर रहे थे। पेंशनर समाज के जिला सचिव ने राष्ट्रीय पेंशनर दिवस पर विस्तृत चर्चा की। उन्होंने कहा कि पेंशनर समाज आने वाले समय में सामाजिक कार्यों में भी सक्रिय होगा और अपनी भागीदारी देगा। आज राष्ट्रीय पेंशनर दिवस है, जिसका हम लोग आयोजन किए हुए हैं। मेरा मूल बात है कि पेंशनर की समस्याओं का निदान पेंशनर समाज पूरी ईमानदारी से कर रहा है। हमारे जिन पेंशनर साथियों की समस्याएं हैं उसको भी हम भविष्य में पूरी ईमानदारी के साथ करेंगे। और यह पेंशनर दिवस मनाने का उद्देश्य यह है कि आज ही 17 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट में जो आज़ादी के बाद जो हमारे अधिकारियों और कर्मचारियों को पेंशन नहीं मिलता था, उसका आज निर्णय हुआ था। और उस निर्णय 17 दिसंबर के होने के चलते आज पूरे हिंदुस्तान में जो है पेंशनर दिवस मनाया जा रहा है। और पेंशनर स्वस्थ रहे, पेंशनर के अधिकार उन्हें मिलता रहे, उनकी समस्याओं का निदान हो, इसके लिए हम लोग यहाँ सक्रिय हैं। आगे के लिए क्या कैसा रणनीति रहेगा? आगे के लिए हमारी रणनीति तो चूँकि पेंशनर समाज पेंशनरों का एक संगठन है, उनकी समस्याओं तो हम देख ही रहे हैं, लेकिन हमें आगे कुछ सामाजिक कार्यक्रम भी करना, जो हमारे पेंशनर समाज के संविधान में भी यह बात है। तो हम आगे चल करके बैठक करेंगे और इसमें तय करेंगे कि हम समाज के लिए क्या काम कर सकते हैं।